Welcome to DC Motors part 1 video. In this video we will be seeing the basics of DC motors. Objectives are ye lesson ke baad mein aapko bata sakta hai DC motors ka working principle kya hai aur Fleming's left hand rule kya hai aur ye DC motor mein back EMF ka itna importance kya hai. देखेंगे हम दो पिक्चर्स. पहले पिक्चर में ये सिंगल कंडक्टर है और ये फिक्स्ड मैग्नेटिक फील्ड में है. अब देख रहा है मैग्नेटिक फील्ड ऊपर से नीचे आ रहा है क्या, और इसमें कंडक्टर है उसमें तो कुछ करंट नहीं है अभी. तो ये फ्लक्स से इसी डायरेक्शन में, ये वाला हमारा कंडक्टर, ये कंडक्टर में कोई करंट अभी नहीं है. सो दिस इज ए सिंपल कंडक्टर प्लेस्ड इन ए फिक्स्ड मैग्नेटिक फील्ड. So this is the magnetic field, this is the conductor. In the next picture we'll be seeing a current carrying conductor in a fixed magnetic field. So that is the difference, the same magnetic field but there is a current in the conductor. Let us see what is happening. So this is the conductor which is having a current. Hum janta hai koi current carrying conductor mein flux hoga hai kya, to isme bhi kuch flux hoga. आप देख सकता है ये डॉट जैसा, डॉट जैसा मतलब है दो कंडीशन है, प्लस और डॉट. ये प्लस का मतलब है ये व्यूअर से एवे जा रहा है करंट है क्या, तो उसका फ्लक्स ऐसा होगा. और ये डॉट का क्या होगा, ये व्यूअर के तरह आ रहा है फ्लक्स और करंट, सो उसके अनुसार डायरेक्शन ऐसा होगा. ओके, सो ये डॉट सोचो, ये डॉट है तो इसका फ्लक्स इधर ऐसा होगा और हमारा नॉर्मल फ्लक्स ऐसा ही होता है. तो इसका मतलब क्या है, इसी साइड में फ्लक्स ऑपोजिट है कंडक्टर में, और इसी साइड में सेम कंडीशन में. तो मेन फ्लक्स और कंडक्टर का फ्लक्स एक ही डायरेक्शन में होगा इसी साइड पे, और कंडक्टर का फ्लक्स ऑपोजिट होगा इसी साइड पे है क्या. तो हमारा मेन फील्ड ऐसा होता है और कंडक्टर का फ्लक्स ऐसा होता है इसी साइड में. तो क्या होगा, ये फ्लक्स इसी रास्ते पे जाने का तरीका ज़्यादा ले लेंगे क्योंकि फ्लक्स काट नहीं कर सकता. सो द फ्लक्स विल बी पासिंग इन दिस वे मोर एंड द फोर्स, ए फोर्स विल बी अप्लाइड ऑन द कंडक्टर. द कंडक्टर विल बी एक्सपीरियंस ए मैकेनिकल फोर्स. The conductor will be experiencing a mechanical force and that is known as electromagnetic drag. So because of the electromagnetic drag, the conductor will move away from the magnetic field. So this is the law. Whenever a current carrying conductor is placed in a magnetic field, it will be experiencing a mechanical force, and this is the working principle of DC motor. What is that? Whenever a current carrying conductor is placed in a magnetic field, it will be experiencing a mechanical force, and that is due to electromagnetic drag. So this is the basic working principle. We will be seeing a picture like this. Now there are two pictures, one with direction of plus and this is dot. Aapko janta hai plus matlab kya hai, view going away from the viewer. So let us say this is the conductor which is having plus sign, so it will be having the direction of currents like this. Actually current it is going away, and the flux like this. The flux will be in this side here and in the opposite side in the this side. So what happens, let us say the flux it is coming in this side in this picture, and here this will be the direction of flux in the conductor of armature or the single conductor. So what happens, the more flux will be passing in this way, so that the flux cutting will be minimum and the conductor will be experiencing a mechanical force in this side. Clear? Now we'll be seeing the next method. It is a dot conductor. What is dot? A dot conductor will be having a current carrying such a way that it is coming towards the viewer, so the direction of flux will be like this in the current carrying conductor. आपको हाथ उड़ा चेक करता है अपना राइट हैंड पाम रूल से. Okay, so this is the method you will be getting the direction of current. So what happens, this is the direction of flux and this is the direction of current in the current carrying flux in the current carrying conductor. Donom ek hi jaisa hai idhar side mein, aur idhar to conductor ka direction opposite hai flux ka opposite mein, to donom
ओपोज करेगा तो मैक्सिमम फ्लक्स इसी तरफ आने का चांस करेगा. सो द फ्लक्सेस विल बी पासिंग इन दिस मेथड एंड द कॉन्सेंट्रेशन ऑफ फ्लक्स इन दिस साइड विल ट्राई टू पुल अवे दिस कंडक्टर और द कंडक्टर विल बी एक्सपीरियंस द मैकेनिकल फोर्स. सो बाई चेंजिंग द डायरेक्शन ऑफ करंट, ये प्लस था ये डॉट है, ये दोनों का करंट का डायरेक्शन चेंज करने के वजह से उसका फोर्स का डायरेक्शन भी बदल गया है. ओके, सो डिपेंडिंग ऑन द डायरेक्शन ऑफ करंट एंड द डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड द फोर्स अप्लाइड विल बी चेंज, डायरेक्शन ऑफ फोर्स विल बी चेंज्ड एंड दैट इज गिवन बाई द फ्लेमिंग्स लेफ्ट हैंड रूल. बिफोर गोइंग टू दैट वील बी कंसिडरिंग ए कोइल इंस्टेड ऑफ ए सिंगल कंडक्टर. नाउ दिस इज ए कोइल लाइक दिस, लेट अस से ए करंट कैरिंग कोइल, इट इज ए करंट कैरिंग कोइल विथ टू स्प्लिट रिंग्स. यू आर सीइंग टू स्प्लिट रिंग, वन साइड हियर एंड वन साइड हियर, टू ब्रशेस एज इन आवर डीसी जनरेटर. सो दिस इज बिकमिंग ए डीसी मोटर वेन करंट इज इंजेक्टेड इन द आर्मेचर. सो दिस इज द कोइल, यू कैन सी effectively this will be getting a rotational force instead of getting a single linear motion in the previous slide picture. अभी इसमें हमको मिलेगा एक कोइल, एक कंडक्टर के बदले में एक कोइल प्लेस करे तो हमको रोटेशनल फोर्स मिलेगा. रोटेशनल फोर्स देख सकता है जी, कोई कंडक्टर इसी साइड पर आया तो ये प्लस मिलेगा, कोई कंडक्टर इसी साइड पर आया तो डॉट मिलेगा. तो सभी समय इसी डैश में होगा और सभी समय इसी डैश में होगा. ये फ्लक्स ऐसा चेंज करता है उसका डायरेक्शन, ये फ्लक्स चेंज करता है मतलब क्या होगा, ये पूरा समय में उसको मिलेगा ए रोटेशनल मूवमेंट इंस्टेड ऑफ ए सिंगल लीनियर मूवमेंट विल बी गेटिंग ए रोटेशनल मूवमेंट विच इज़ यूज्ड इन आवर मोटर्स. तो ये सिंगल कोइल बता सकता है, इंस्टेड ऑफ सिंगल कोइल विल बी पुटिंग लॉट ऑफ कंडक्टर्स इन द आर्मेचर इन द प्रैक्टिकल मोटर सो दैट इट इज़ गेटिंग ए स्मूथ रोटेशन. So that is the method we are designing a DC motor. So DC motor, it is base working principle is that whenever a current carrying conductor is placed in a magnetic field, it will be experiencing a mechanical force. Now instead of a single current carrying conductor, we are putting multiple coils in the field so that we are getting a uniform rotational force. Instead of a linear force, we are getting rotational force in this manner. So this is the working principle of DC motor, and this is given by the Fleming's left-hand rule, or it is known as motor rule. So Fleming's left-hand rule is for DC motor. Fleming's right-hand rule was for DC generator. Don't forget that. Now, how to tell that? You stretch the hand like this. If your forefinger, F. forefinger, it is giving the fixed magnetic field direction, direction of magnetic field. Hamara forefinger, ye forefinger hai, ye forefinger ka first letter lijiye F. So wo flux ke liye hai, F for flux. And our middle finger, ye middle finger, it is indicating the direction of current. Ye motor hai to motor mein current hoga, ye motor mein flux forefinger mein or conventional current, it is in the middle finger. Then the thumb will be indicating the direction of rotation. A direction of rotation will be indicated by the thumb. Okay, so this is the Fleming's left hand rule. Let us see in the picture. This is the N pole of the magnet, S pole of the magnet. From this side to this side, the flux will be flowing like this in the blue arrow you are seeing. And this is our current carrying conductor. So the current carrying conductor, it is carrying current in this method. So this may be the direction of flux here, and this is the direction of flux here. So effectively what happens, the original flux in this direction will be creating a direction in this way, it is going, and in this way it is going to the S. So like this you can see in this method it is trying to move the flux, and here in this method, and we can say the direction of conductor will be tried to move in this way, this side upward and this side downwards. एक और बार देखेंगे हम ये फ्लक्स क्या करेंगे, ये करंट कैरिंग कंडक्ट के फ्लक्स के अनुसार ये चेंज करेंगे, फ्लक्स मेन फील्ड फ्लक्स ऐसा करेंगे, ऐसा बन जाएंगे. तो क्या होगा,
हियर ज़्यादा फ्लक्स रहेगा, इधर सारा फ्लक्स रहेगा और इधर सारा फ्लक्स रहेगा, मतलब क्या होगा, ये डायरेक्शन ऑफ कंडक्टर ऑफ मूवमेंट इट विल बी लाइक दिस, इफेक्टिवली इट इज़ गेटिंग ए रोटेशनल मूवमेंट. सो दिस इज द एक्सप्लेनेशन ऑफ फ्लेमिंग्स लेफ्ट हैंड रूल. So DC motors, the left hand rule is used to determine the direction of rotation, and this is a single coil for our easiness. Actually we are creating multiple coils, or this is a single loop, multiple coils we are providing. It is giving you very smooth rotation, and in this method you can say if you are changing the direction of current in this position, this is concentration of flux here, concentration of flux here with this direction of current, you can see positive and negative given here. Instead of that, we are changing the direction of current in the coil. What happens? The concentration of flux will be becoming like this. More flux will be here and more flux will be on the X part like this. And here, the direction of movement of the conductors will be changed. हमको ये क्या समझना है तो आर्मेचर में डायरेक्शन ऑफ करंट आप चेंज किए तो कोयल में आपका करंट का डायरेक्शन चेंज किए तो ये मोटर का डायरेक्शन चेंज करेगा, मोटर का डायरेक्शन चेंज करेगा. हम तो देख लिया वर्किंग प्रिंसिपल एंड फ्लेमिंग्स लेफ्ट हैंड रूल, अभी देखेंगे सिग्निफिकेंस ऑफ बैक ईएमएफ. बैक ईएमएफ, ये बैक ईएमएफ का मतलब क्या है वो बताएंगे पहले. ये डीसी मोटर सोचो, ये डीसी मोटर में एक आर्मेचर रहेगा और फील्ड भी रहेगा. हम आर्मेचर का बात करेंगे, इधर तो फील हो सकता है, आपका शंट मोटर है तो, और सप्लाई देता है, और फील करंट रहेगा और आर्मेचर करंट भी रहेगा. ओके, सो जब ये करंट फील में हो जाता है उसमें फील फ्लक्स होगा, जब आर्मेचर रोटेट करता है इसके अंदर ही ईएमएफ इंड्यूस करेगा. तो डीसी मोटर हो तो भी उसके आर्मेचर में कुछ ईएमएफ इंड्यूस होता है. क्या है, आप डीसी मोटर को सप्लाई देता है और फील्ड के वजह से करंट कैरिंग कंडक्टर जैसा आर्मेचर रोटेशन शुरू करता है तो उसमें उसके अंदर ही कुछ ईएमएफ होगा, वो ईएमएफ को बताता है बैक ईएमएफ, वो बैक ईएमएफ बताता है. तो बैक ईएमएफ हमारा लेंसेस लो आप रिमेंबर करें तो उसका पोजिशन ऐसा होगा जिस वजह से ईएमएफ हो गया, जिस वजह से ईएमएफ हो गया उसके ऑपोजिट करेगा बैक ईएमएफ. सो बैक ईएमएफ इसमें हो तो ये वोल्टेज का ऑपोजिट डायरेक्शन में रहेगा. ओके, तो ऐसा बता सकता है, आप देख सकता है वी तो बाहर का डीसी सप्लाई है, बैक ईएमएफ एक बैटरी जैसा समझ सकता है बैक ईएमएफ. सो इधर पॉजिटिव है तो आपको बैक ईएमएफ का पोलैरिटी ऐसा इधर मिलेगा, पॉजिटिव और पॉजिटिव कैंसिल करने का तरीका लेंगे. सो द बैक ईएमएफ विल बी ऑपोजिंग द मेन वोल्टेज गिवन. हमारा मेन वोल्टेज क्या है, मोटर को चलाने वाला मेन सप्लाई वोल्टेज. द वोल्टेज गिवन टू द मोटर इट इज वी, एंड ई बी इज द बैक ईएमएफ इंड्यूस्ड इन द कंडक्टर्स ऑफ आर्मेचर. ई बी विल बी ऑपोजिंग वी. तो क्या होगा, ये वोल्टेज रहेगा, ये ई बी रहेगा, ये पूरा सर्क्यूट है. तो इफेक्टिव वोल्टेज कितना होगा हमारा, वी माइनस ई बी होगा. V माइनस वोल्टेज दैट इज ई बी, दैट इज V माइनस ई बी होगा हमारा टोटल सर्क्यूट वोल्टेज अभी. सो बैक ईएमएफ ई जी, ई बी का इक्वेशन 57/60 इंटू पी बाई ए जैसा हमारा डीसी जनरेटर का इक्वेशन वही है. और वोल्टेज इक्वेशन आप देख सकता है, वोल्टेज वोल्टेज इज इक्वल टू ई बी प्लस आई ए आर ए. ये कैसे आ गया बताएंगे अभी. वोल्टेज है और ई बी इसका ओपोजिट है, तो V माइनस ई बी हमारा आर्मेचर करंट का इक्वेशन रहेगा. तो सोचो ये सर्क्यूट में वोल्टेजेस क्या क्या है, V है और ई बी है, और ई बी इसका ऑपोजिट रहेगा. तो V माइनस ई बी होगा वोल्टेज, टोटल सर्क्यूट वोल्टेज, और इसका टोटल रेसिस्टेंस होगा आर्मेचर रेसिस्टेंस. सो दिस विल बी द आर्मेचर करंट इक्वेशन, आई ए इज इक्वल टू वी माइनस ई बी बाई आर ए. So, IA depends on the EB and RA. तो वोल्टेज इक्वेशन ऐसा बता सकता है, EB plus IA RA. So, जब IA होता है इसमें RA ड्रॉप होगा, वो वोल्टेज ड्रॉप प्लस EB, दैट इज द इक्वेशन फॉर
डीसी मोटर वोल्टेज एंड दिस इज नोन एज वोल्टेज इक्वेशन ऑफ द डीसी मोटर। अभी ये वोल्टेज का इक्वेशन है, सिंपली हमको बता सकता है पावर का इक्वेशन क्या है, मल्टीप्लाई बाई आई ए, सभी टर्मों में वी इंटू आई ए, वी आई ए मिलते मिलेगा हमको, ई बी आई ए मिलेगा, आई ए आ रहे तो आई ए स्क्वायर आ रहे मिलेगा, सभी टर्म को हम आई ए से मल्टीप्लाई करेगा तो पावर इक्वेशन मिलेगा। सो दिस इज द पावर इक्वेशन फॉर डी सी मोटर। अभी ये ई बी आई ए को क्या बता सकता है, एक्चुअली ये सप्लाई बाहर से आ रहा है मोटर में और ये मैकेनिकल पावर कन्वर्ट करता है। सो इलेक्ट्रिकल इक्विवेलेंट ऑफ द मैकेनिकल पावर इन द आर्मेचर बता सकता है ई बी आई ए। ई बी आई ए ये रहेगा, ये तो मैकेनिकल पावर बाहर देता है, वो पावर देने के लिए इलेक्ट्रिकल इक्विवेलेंट पावर, जो जितना मैकेनिकल पावर उसमें आता है उसका इक्विवेलेंट इलेक्ट्रिकल पावर बता सकता है ई बी आई ए को। और आई ए स्क्वायर आर है, जब सभी से अगर हम बताता है आई स्क्वायर आर लॉस तो कॉपर लॉस है, आई ए स्क्वायर आर है क्या बताएगा, कॉपर लॉस इन द आर्मेचर। अभी ये हो गया हमारा पहला वीडियो, हमारा पार्ट टू वीडियो में हम देखना है डीसी मोटर का टॉर्क तो क्या है, ये डीसी मोटर का पावर डेवलप्ड क्या है, उसका कुछ इक्वेशन भी हमें बनाना है हमारा दूसरा वीडियो में। ओके, थैंक यू फॉर बीइंग हियर इन दिस वीडियो।